दोस्तों, मुंबई में अभी अभी क्रेजी विंड स्टॉर्म स्टार्ट हो गया। देखो यार, हवा इतनी तेज चल रही है, ट्रीज तो लिटरली हिल रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे मिनी साइक्लोन आ गया हो। एंड द स्काई पूरा डार्क हो गया सडनली। रोड पे डस्ट उड़ रहे थे, विंडोज वाइब्रेट भी हो रही थी। मुंबई का वेदर कब मूड चेंज करे नोबडी नोज। बस अभी रेन स्टार्ट होने वाली है आई थिंक। कमेंट करो तुम्हारे एरिया में भी ऐसा स्टॉर्म आया है क्या। एंड फॉलो फॉर मोर मुंबई अपडेट्स।